गाइस, राधे राधे। कैसे हैं आप सब? ताज़ा सब अच्छे होंगे, बिल्कुल मस्त होंगे। तो अभी सब नहा धो के सारा काम निपटा के तो मैं सोची कि अचार का भी काम कर ही देती हूँ। तो ये सारा मसाला निकाल लिया है मैंने। ये सारा मसाला घर पे बना हुआ है, सिर्फ लाल मिर्च का पाउडर है जो, और हल्दी, बाकी सब। और इधर है जो अचार का मसाला बनता है, तो अभी मैंने पीसा है इसमें। और ये धनिया पाउडर, हल्दी पाउडर, जीरा पाउडर, लाल मिर्च पाउडर और हींग, नमक। ये तेल को मैंने गर्म करके अच्छे से ठंडा कर लिया है। तो हम इसे मिक्स करेंगे अचार में, फिर 1-2 घंटा धूप में रखेंगे, ठीक है। तो इससे आगे वाला वीडियो अगला वीडियो में दिखेगा, ठीक है। अभी हम